हेलो दोस्तों, कंप्यूटर वर्ल्ड चैनल में आपका स्वागत है। आज गेमिंग पीसी, ऑफिस वर्क पीसी और होम पर्पस के लिए भी आप ये पीसी को यूज़ कर सकते हैं। जो आज असेंबल होगा ये आपका सब फॉर्मेट पे ये काम करेगा। चलिए देखिए, इसमें आप i5 में मैं इसको असेंबल कर रहा हूँ। देखिए फोनटेक का ये 310 मदरबोर्ड, i5 प्रोसेसर, 512 SSD, 16 GB रैम और 800 वाट का एसएमपीएस के साथ इसको बिल्ड करूँगा। आज चलिए इस वीडियो में बने रहें और देखिए इसको किस टाइप का ये सिस्टम तैयार होके लगता है। चलिए सबसे पहले इसको मदरबोर्ड को निकालता हूँ। ये मदरबोर्ड है 310 मॉडल, जिसमें आपको DDR4 रैम सपोर्टेड है। 8 जनरेशन और 9 जनरेशन दोनों को सपोर्ट करता है ये मदरबोर्ड। चलिए मदरबोर्ड को पहले निकालता हूँ। ये मदरबोर्ड में निकालने के बाद इसमें प्रोसेसर लगाता हूँ। प्रोसेसर को खोल दिया हूँ। प्रोसेसर इसमें मैं लगा रहा हूँ i5 का 8 जनरेशन, जो 8500 के साथ आता है। ये देखिए, अब इस पर आप फ़ैन लगा रहा हूँ। फ़ैन के लिए पेस्टिंग कर देता हूँ। पहले इस पर थर्मल पेस्ट लगा देता हूँ, इसके बाद इसका फ़ैन को फिट करता हूँ। देखिए ये फ़ैन फिट हो चुका है। अब इसमें स्टार लाइट का 8 GB करके रैम 2 पीस लगा रहा हूँ, जो DDR4 है, 3200 हर्ट्ज़ का है। तो बढ़िया क्वालिटी का रैम होता है, इसका स्पीड अच्छा है। ये पीसी में आप गेम खेल सकते हैं, एडिटिंग कर सकते हैं, एजुकेशन पर्पस से ले सकते हैं, ऑफिस वर्क के यूज़ के लिए भी इसको बिल्ड करवा सकते हैं। ये सब पर्पस में काम आएगा ये। देखिए ये इसमें गेमिंग कैबिनेट डाल रहा हूँ, जो देखने में थोड़ा अच्छा लगे। देखिए ये आपको 800 वाट का इसमें एसएमपीएस दे रहा हूँ। देखिए एसएमपीएस को कस के आप लोग भी पुराने पीसी से बोर हो गए हैं तो इस तरह के नया पीसी आप बनवा सकते हैं, जो काफ़ी देखने में सुंदर लगेगा। ऊपर से प्राइस बजट के हिसाब से है, प्राइस भी ज़्यादा नहीं है, इसका प्राइस भी कम है। आप पुराने पीसी को भी ला के अपग्रेड करवा सकते हैं हमारे यहाँ। ये देखिए मदरबोर्ड को कस दे रहा हूँ। मदरबोर्ड को कसने के बाद ये सब क्लिपिंग लगा देता हूँ। तब हम लोग देखे उनसे पहले कृष्ण। हाँ।